आज राष्ट्रीय समाज पक्षाचा एकविसावाद तीन सोळा या ठिकाणी आगामी महाराष्ट्राच्या विधानसभेच्या निवडणुकीच्या पार्श्वभूमीवर होतोय या ठिकाणी या कार्यक्रमासाठी राष्ट्रीय समाज पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष सन्माननीय जानकर साहेब या ठिकाणी उपस्थित आहेत त्याचबरोबर

आप सबका मैं धन्यवाद करता हूँ स्वागत करता हूँ कौशिक शेख जो के प्रदेश अध्यक्ष है उनके साथियों ने मिलकर ये जो कार्यक्रम आयोजित किया वर्धापन दिन का उसके लिए मैं उनका धन्यवाद देता हूँ अभिनंदन करता हूँ आप सब महादेव जी जानकर को सुन भूख भी लगी है और जानकर साहब को सुनना है तो मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा लेकिन एक बात बोलूँगा कि जब हम राष्ट्रीय समाज पक्ष बोलते हैं एका आने का दोन बाजू आता राष्ट्रीय समाज पक्ष आ महादेव जानकर ये एका नाने दोन बाजू आए तीसरी बाजू है करते पदाधिकारी बसलेले आहेत ते संपूर्ण देशाचे आठ राज्याचे जी आयडिओलॉजी आहे सत्य शोधन समाज प्रबोधन राष्ट्र संघटन याच्यासारखा विचार ना काँग्रेसकडे आहे ना बीजेपीकडे भी आहे ना कम्युनिस्ट समाजवादीकडे आहे तो मी एवढंच सांगतो हो की पंधरा ऑगस्ट संगोली रयाना और यूडी के हमारे उमा जी नायक बोलते हैं और तो गोरे अंग्रेज गोरे राज्य करते चले गए लेकिन भारत में काले अंग्रेज आए हैं तो काले अंग्रेज की जो पार्टियां है इस देश में उसको यहां से उठाने के लिए महादेव जी जानकर का जन्म हुआ है इसको आप समझ लीजिए इसको समझ जा राष्ट्रीय सार इतने सारे पार्टियां हैं लेकिन राष्ट्रीय समाज पक्ष ही क्यों गोरि गोरि सिंह बोलते हैं ले तो मुझे बहुत खुशी हो रही है हमारे महाराष्ट्र हमारा राष्ट्रीय समाज पक्ष का मॉडल है और हमारे महाराष्ट्र के जो शौर्य है जिसको काशीनाथ माले राष्ट्रीय समाज में बोलूंगा क्योंकि तो हम लोग जाति में बड़े हैं